लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। अलवर के लिए काल बनी बारिश। इस मोहल्ले में पानी भरने से हुई बालक की मौत। अलवर शहर की ड्रेनेज व्यवस्था खराब होने के कारण 2 घंटे की बारिश के बाद ही शहर की हालत खराब हो जाती है। बारिश के बाद अलवर शहर तालाब में तब्दील हो जाता है। अलवर में बारिश के बाद करीब 2 दर्जन कॉलोनियों में पानी भर जाता है। अलवर शहर में बारिश के बाद कई बस्तियों में तो 4 से 5 फीट तक पानी भर जाता है। बारिश के बाद अलवर वासियों के लिए बुरी खबर आई है। अलवर के अखेपुरा लाल खान मोहल्ले में पानी भर जाने से एक बालक की डूबने से मौत हो गई। बालक पानी में खेल रहा था, अचानक उसका पैर सड़क पर गड्ढे में चला गया। इससे वह गिर गया और उसकी डूबने से मौत हो गई। अलवर में चंद मिनट बारिश के बाद ही पुराने मोहल्लों के घरों में पानी घुस जाता है। अलवर के मीना पहाड़ी, कबीर कॉलोनी, भांड बस्ती, काला कुआं, नेहरू का चबूतर, मोहल्ला खास, रायवाला मोहल्ला आदि में पानी भर जाता है। यहाँ नालियां न होने के कारण पानी कई दिन तक भरा रहता है। इससे लोगों को काफी परेशानी होती है। मंगलासर बांध में भी डूबने से हुई मौत। सूखे पड़े मंगलासर बांध में भी बारिश के बाद पानी आया है। यहाँ पानी भर जाने से बच्चे यहाँ नहाने गए। जानकारी के अनुसार यहाँ नहा रहे एक बालक की डूबने से मौत हो गई। शहर में हुई झमाझम बारिश। मानसून सत्र शुरू होने के बाद बुधवार रात को शहर में झमाझम बारिश हुई। रात 12 बजे तक 100 mm बारिश दर्ज की गई। बारिश का दौर देर रात तक जारी रहा। बारिश के चलते शहर की पौष कॉलोनी मनुमार्ग में मकानों में पानी भर गया। वहीं काली मोरी के पास RR कॉलेज चौराहा, मनुमार्ग, सामान्य अस्पताल के सामने, मोती डूंगरी, अंबेडकर चौराहा, अशोका टॉकीज, गायत्री मंदिर मार्ग, SMD सर्कल, स्वर्ग रोड सहित अनेक स्थानों पर पानी भर गया। सामान्य अस्पताल के सामने एक गाड़ी धंस गई। दोपहर में 1 बजे बाद धूप खिली व 3 बजे बाद हल्की बूंदें गिरी। इससे शाम के समय उमस बढ़ गई, जो देर शाम बारिश शुरू होने से खत्म हो गई। बारिश से रात के तापमान में 2 से 3 डिग्री की कमी आई।